मध्य प्रदेश में नेशनल हाईवे 186 स्थित कोड़ी नदी पर बना अस्थायी डायवर्जन मार्ग नदी के तेज बहाव से बह गया है, जिसमें आपको बताएं रायसेन का विदिशा, सांची, सलामतपुर, दीवानगंज सहित अन्य स्थानों से सड़क संपर्क टूट गया है। इस मार्ग के बंद होने से विदिशा और रायसेन के बीच आवागमन पूरी तरह से बंद हो गया है। ऐसी स्थिति में रायसेन से विदिशा आने जाने के लिए लोगों को वैकल्पिक रास्तों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। नदी पर हाई लेवल का पुल बनाने के लिए पुराना पुल तोड़ दिया गया था और इस पुल को बारिश से पहले तैयार करना था, लेकिन समय पर इस पुल का निर्माण नहीं हो सका।